हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ कि अगर आपके पास रियलमी कंपनी का फ़ोन है और रियलमी के फ़ोन में दोस्तों जब भी आप लोग यहाँ पर अपने फ़ोन में ब्लूटूथ से यहाँ पर कोई भी ईयरबड कनेक्ट कर रहे हैं तो आपको ईयरबड में आवाज़ नहीं आ रहा है। तो इस प्रॉब्लम को आप लोग यहाँ पर कैसे ठीक करेंगे, तो इसके बारे में मैं आपको यहाँ पर इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि आप लोग यहाँ पर इसको कैसे ठीक करेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, जो भी डिवाइस आप कनेक्ट किए हैं ब्लूटूथ से, आप लोगों को क्या करना है उस डिवाइस को यहाँ पर सबसे पहले डिस्कनेक्ट करना है और दोबारा से कनेक्ट करके देखना है। अगर इस तरीके से करने से प्रॉब्लम ठीक हो जाते हैं तो कोई बात नहीं, अगर फिर भी नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है उस डिवाइस को आपको दोबारा से अनपेयर कर लेना है और दोबारा से आपको उसको पेयर करना है। अब दोस्तों ऐसा करने से भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। बट अगर फिर भी नहीं हो रहा है तो आपको क्या करनी होगी, आपको यहाँ पर अपने फ़ोन में जो ब्लूटूथ की सेटिंग्स होती है उसको यहाँ पर रीसेट करनी होगी। तभी जो है दोस्तों आपको ये जो प्रॉब्लम है वो देखने को नहीं मिलेगा। तो इसको रीसेट करने के लिए आप लोगों को क्या करना होगा, यहाँ पर आपको जाना है अपने मोबाइल के सेटिंग्स में और मोबाइल के सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर आपको नीचे जाना होगा और फिर दोस्तों यहाँ पर आपको सिस्टम का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो सिस्टम वाले ऑप्शन में क्लिक करें और उसके बाद फिर से आपको नीचे जाना है और यहाँ पर अब आप लोगों को रीसेट का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो रीसेट वाले ऑप्शन में दोस्तों अब यहाँ पर आपको क्लिक करना है। रीसेट वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको फिर से एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, रीसेट ब्लूटूथ और वाईफाई। तो दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर क्लिक करना है और इस तरीके से क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ब्लूटूथ को जो है रीसेट कर लेना है। इससे क्या होता है कि आपके फ़ोन में ब्लूटूथ की सेटिंग्स पूरा रीसेट हो जाती है। उसके बाद आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आता है। उसके बाद जब आप लोग यहाँ पर ब्लूटूथ से कनेक्ट करेंगे तो कनेक्ट हो जाएगा और आपका जो ईयरबड है उसमें आवाज़ सुनाई आपको देने लगेगा। तो इस तरीके से आप लोग सारी सेटिंग्स कर लीजिए, उसके बाद अपने फ़ोन को एक बार रिबूट कर लीजिएगा या तो फिर अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके दोबारा से ऑन कर लीजिएगा। इससे आपका जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगा। तो एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा।